मिला ले धुआं में से घुसिया राम राम भैया। अरे बहुत थकी है राम राम। दिक्कत है जो जाओ घर में अब तो आराम करने को उम्र है। आराम मैंने कहा खुदे करें आराम कराओ। आराम है कटू लाए खाली अब तो जाते हैं घर में जो ठेका पीछे है आप जा देते